the concept of work, power and energy. In our previous lectures, we had already studied about the concept of work. Work kya hota hai, maine samjhaya tha. And the concept of power. What do you mean by power input, power output, or power delivered or power dissipated? Power input ko hum power delivered bhi kehte hain aur power output ko hum power dissipated bhi kehte hain aur humne efficiency of machine samjha tha. Humne work energy theorem wahan pad li thi aur work energy theorem padhne ke baad humne concept of kinetic energy. Kinetic energy ke liye expression wahan obtain kar liya tha. और उसके बाद मैंने मेरे पिछले आर्टिकल में लास्ट लेक्चर में जो समझाया था दैट इज अ कंसेप्ट ऑफ स्प्रिंग. स्प्रिंग व्हिच इज अ सिंपल मशीन व्हिच इज फ्रीक्वेंटली यूज्ड इन मैकेनिक्स व्हिच इज फ्रीक्वेंटली यूज्ड इन डे टू डे लाइफ. इसका नेचुरल लेंथ, इसकी एलोंगेशन, इसका कंप्रेशन और स्प्रिंग के लिए हाउ एलोंगेशन एंड कंप्रेशन आर रिलेटेड टू द फोर्स. फोर्स इज इक्वल टू के एक्स और स्प्रिंग कॉन्स्टेंट. स्प्रिंग कॉन्स्टेंट की के लिए एक्सप्रेशन. नाउ स्प्रिंग कॉन्स्टेंट इज इक्वल टू के एक्स मीन्स स्प्रिंग कॉन्स्टेंट के के इज गिवन बाय फोर्स अपॉन एक्स. स्प्रिंग कॉन्स्टेंट के इज गिवन बाय F upon X. Or you can always say its force needed to elongate or compress the spring by unity or by unit length. Its force needed to elongate or compress the spring by unity. If x is equal to 1 unit, spring constant is equal to force. मैं exactly यहीं से अपने इस लेक्चर को कंटिन्यू करता हूं. माय नेक्स्ट आर्टिकल इज द कंसेप्ट ऑफ पोटेंशियल एनर्जी ऑफ स्प्रिंग. पोटेंशियल एनर्जी ऑफ स्प्रिंग. देखिए दिस इज अ स्प्रिंग एट इट्स नेचुरल लेंथ. वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन द स्प्रिंग एट इट्स नेचुरल लेंथ हैव गॉट नाइन टर्न्स. It have got natural length of L and it have got 9 turns in it. Now, I wish to elongate the spring or I wish to compress the spring. मैं दोनों ही situation को study करता हूं. In order to elongate it, I need to apply some elongative force. At any instant, it's elongated by x. At any instant, it's elongated by x. And in order to elongate it by x, our elongative force of kx is applied at this instant. जब इस पर
एक्सिस से एलोंगेशन है तो इस तरह से की एक्सिस से इसको खींचा जाना होगा. दिस फोर्स इज एलोंगेटिव फोर्स. अब मैं कहता हूं दिस एलोंगेटिव फोर्स के एक्स इज अ वेरिएबल फोर्स. स्प्रिंग में जैसे जैसे एक्स बढ़ेगा वैसे वैसे उसको एलोंगेट करने के लिए, उसको एक्स से एलोंगेट करने के लिए जो फोर्स नीडेड है वो भी बढ़ता जाएगा. वी यूज टू से हियर दिस फोर्स एलोंगेटिव फोर्स के एक्स इज वेरिएबल. हियर एलोंगेटिव फोर्स के एक्स is a variable force. यह एक variable force है. We used to say some external agent, some external source must be applying this force. कोई person, कोई agency इसको पकड़ कैसे खींच रही होगी. ध्यान रहे जितना force person इधर लगा रहा है कि x उतना ही फोर्स यह रिजिड वॉल, यह रिजिड सपोर्ट जिससे स्प्रिंग बनी हुई है, बंधी हुई है, वहां से भी लग रहा है. मगर दिस इज अ फिक्स्ड एंड अ रिजिड सपोर्ट. इसका कोई मूवमेंट नहीं हो रहा है, कोई मोशन नहीं हो रहा है. इस जगह पर फोर्स की एक से स्प्रिंग एलोंगेट होती जा रही है. नाउ आई विश टू डिटरमाइन द वर्क डन by this force to carry out this elongation. इसको इसकी natural length से x length तक elongate करने के लिए जो work done हुआ है, I wish to calculate that work done. If it is further elongated by dx length, if it is further elongated by dx length, then in order to do this dx displacement, इसको dx से displace करने के लिए, we need to do some work of, and that is differential work, and it's f dot dx. This is differential work done by the external agent. जो force लगा रहा है वो इतना work करेगा. Differential displacement से इसको displace करने के लिए differential work होगा. This is work done to displace it by differential displacement dx. अब we always write it in this fashion. It's mod of f into mod of dx into cos of angle between them, and observe that force and dx, they are parallel, they are collinear, the angle between them is 0 degree. So is jagah par hum cos of 0 degree likhenge. Now mod of force, magnitude of force is kx. And magnitude of dx is simply dx, and cos of 0 degree is plus 1. So differential work needed to elongate this spring by dx length is this, kx dx. This is the differential work needed to elongate the spring by dx length. Up. I wish to calculate the total work done in order to elongate the spring from its natural length to elongation of x. इसकी natural length से लेकर x तक elongate करने के लिए मुझे total work निकालना है. Work is a scalar quantity. It should be scalarly added. We had determined differential work. In order to calculate the
total work, we need to add differential work, and adding differential work means integrating dW. The work done is integral of dW. It would be integral of kx dx. Now, this work done, now this k is a constant, इसे हम integral sign के बाहर लिख देंगे और integral sign के अंदर रह गया integral of x dx. Now, integrate करते समय we need to put the limits. Limits, initial limits and final limits. हम initially कहां से कहां work done calculate करना चाहते हैं. Initially, when spring is at its natural length, elongation is zero. जब यह स्प्रिंग नेचुरल लेंथ पर है, इसका एलोंगेशन जीरो है, एक्स की वैल्यू जीरो है. एंड व्हेन द स्प्रिंग इज एलोंगेटेड बाय एक्स, द वैल्यू ऑफ एक्स इज एक्स. सो इनिशियल एलोंगेशन, इनिशियल वैल्यू ऑफ एक्स इज जीरो, इनिशियल एलोंगेशन इज जीरो, फाइनल एलोंगेशन इज एक्स. Now, इस जगह पर अब हमें इंटीग्रल का फॉर्मूला लगाना है. वह फॉर्मूला मैं इधर लिख देता हूं. इंटीग्रल ऑफ x टू द पावर n dx इज x टू द पावर n प्लस 1 अपॉन n प्लस 1. This is the formula. मैं n की जगह पर 1 substitute करता हूं, x to the power 1 dx. इसी formula में, and I write work is equal to k into integrate करने के बाद इस तरह से लिख देते हैं, 1 plus 1 upon 1 plus 1, और लोअर लिमिट 0 इधर और अपर लिमिट x इधर. x टू द पावर n dx, तो इट्स इंटीग्रल इज x टू द पावर n प्लस 1 अपॉन n प्लस 1, n की जगह पर 1. नाउ आफ्टर इंटीग्रेटिंग इट वी सब्स्टिट्यूट द लिमिट्स, फर्स्ट अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट. वर्क डन इज k x स्क्वायर बाय 2 माइनस 0 स्क्वायर बाय 2, और वर्क डन इज हाफ के x स्क्वायर. नाउ हमने यह निकाला क्या है, इसको हम फिजिकली बात को समझे. स्प्रिंग जब अपनी नेचुरल लेंथ पर है और नेचुरल लेंथ के स्प्रिंग को जब हम एलोंगेट करना चाहेंगे, इसको खींचना चाहेंगे, इसको एक्स से एलोंगेट करना चाहेंगे, इन ऑर्डर टू डू दैट वी नीड टू डू सम वर्क, वी नीड टू पुट सम एनर्जी इनटू इट. हम जीरो लेंथ से जब तक उसको एक्स लेंथ तक खींचकर लाएंगे, ड्यूरिंग दिस फिनोमेना वी हैड done this much amount of work into it, or we had added this much amount of energy into it. ऐसा करते समय हम spring के अंदर इतनी energy डाल देंगे. अब यह जो energy है, यह spring के अंदर store हो जाएगी और स्प्रिंग के अंदर यह पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हुई. बिकॉज वी आर चेंजिंग द शेप, साइज एंड ज्योमेट्री ऑफ द स्प्रिंग. जब हम ऐसा कर रहे हैं तो हम स्प्रिंग का शेप चेंज कर दे रहे हैं, उसका साइज बदल दे रहे हैं, उसका ज्योमेट्री बदल दे रहे हैं. एंड द एनर्जी पजेस्ड बाय एनी सिस्टम
due to its position, due to its shape, due to its geometry, we call it potential energy. तो जो भी कुछ हम वर्क कर रहे हैं ये उस स्प्रिंग के अंदर पोटेंशियल एनर्जी के रूप में स्टोर हो जा रही है, स्प्रिंग के अंदर चली जा रही है. नाउ बाय वर्क एनर्जी थ्योरम सेज दैट वर्क डन इज इक्वल टू चेंज इन एनर्जी. वर्क डन इज इक्वल टू चेंज इन एनर्जी. And in this situation, the change in energy is taking place in the form of potential energy. Hence, I will say work done is equal to change in potential energy. जिसको हम potential energy को कई बार U से भी denote कर देते हैं. Potential energy, sometimes it's denoted by U. Hence, I will say this work done is final potential energy minus initial potential energy. इस work done की जगह मैं लिखता हूं half kx square is equal to final potential energy. Now final potential energy means potential energy when spring is elongated by x and initial potential energy is when spring is elongated by zero length. Final potential energy when elongation is x minus initial potential energy when elongation is 0. अब एक कंसेप्ट और बताता हूं. पोटेंशियल एनर्जी इज अ रेफरेंस बेस्ड एनर्जी. पोटेंशियल एनर्जी किसी भी सिस्टम की एक रेफरेंस बेस्ड एनर्जी होती है. हमें पोटेंशियल एनर्जी कंसेप्चुलाइज करने के लिए जैसे हमने ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी कंसेप्चुलाइज करी है और उसके लिए हमने कहा है कि हमेशा हम एक रेफरेंस डिफाइन कर देते हैं. वो रेफरेंस चाहे या फ्लोर हो, चाहे रोड लेवल हो, चाहे सी लेवल हो, और फिर उस रेफरेंस से हम हाइट नापते हैं. फिर हम पोटेंशियल एनर्जी विद रेस्पेक्ट टू दैट रेफरेंस कहते हैं. बिल्कुल इसी तरह से इस समय जब हम स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी लिखना चाह रहे हैं तो इधर भी हमें एक रेफरेंस डिफाइन करना होगा. एंड दैट रेफरेंस इज डिफाइंड एज इट्स नेचुरल लेंथ. द स्प्रिंग एट इट्स नेचुरल लेंथ, जब स्प्रिंग की कोई एलोंगेशन नहीं है, कोई कंप्रेशन नहीं है, इस कंडीशन पर स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी को रेफरेंस बना दिया जाता है. पोटेंशियल एनर्जी एट जीरो एलोंगेशन और जीरो कंप्रेशन इज असाइंड एज जीरो. नाउ दिस इज टेकन एज अ रेफरेंस. हम इसे जीरो कह देंगे. हम कहते हैं जब स्प्रिंग अपने नेचुरल लेंथ पर है तो उसके कोई पोटेंशियल एनर्जी, उसको कंप्रेस करते हैं तब उसके पास कुछ एनर्जी आती है, उसको एलोंगेट करते हैं तब उसके पास कुछ एनर्जी आती है. हम कहते हैं पोटेंशियल एनर्जी व्हेन स्प्रिंग इज एलोंगेटेड बाय एक्स इज ऑलवेज इक्वल टू हाफ के एक्स स्क्वायर. This is potential energy of a spring when it is elongated by x. अब खास बात, elongate करने पर spring की potential energy half की x square है. Compress करने पर क्या इतनी ही energy होगी या positive या negative क्या होगा, इसे हम अब छोटे से में समझ लेते हैं. यहीं पर मुझे दोबारा पूरा डिराइव करने की आवश्यकता नहीं है. जब मैं इसे कंप्रेस करने जाऊंगा तो द सिचुएशन वुड बी लाइक दिस. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. मैं पहले ही बता चुका हूं स्प्रिंग को चाहे आप एलोंगेट करो चाहे आप कंप्रेस करो नंबर ऑफ टर्न्स दैट रिमेन सेम. नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ते घटते नहीं है. इधर मैंने क्योंकि 9 टर्न्स बना रखे हैं इसलिए इधर भी ड्रॉ करते समय मैंने 9 टर्न्स ही बनाए. अब यह स्प्रिंग
हमने इसे कंप्रेस करा और अब इसकी लेंथ जो दिखाई दे रही है दैट इज एल माइनस एक्स, और इसे इस तरह से कंप्रेस करने के लिए हमें इसे इस तरह से फोर्स लगाना होगा, दिस वुड बी द कंप्रेसिव फोर्स। हम जितना फोर्स स्प्रिंग के इस एंड पर इस तरह से लगा रहे हैं, इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेस अप्लाइड बाय द रिजिड वॉल, इक्वल एंड अपोजिट, मगर रिजिड वॉल है, स्टेशनरी वॉल है, स्प्रिंग के इस एंड का कोई मूवमेंट नहीं हो रहा है, जबकि यह एंड एक्स से डिस्प्लेस हो चुका है, एक्स से स्प्रिंग कंप्रेस हो चुकी है और उस पर इस तरह का कंप्रेसिव फोर्स लग रहा है, और एक्स से कंप्रेस जब हमने कर रखा है इस समय जो कंप्रेसिव फोर्स है दैट इज इक्वल टू एक्स, दिस इज द कंप्रेसिव फोर्स इन द स्प्रिंग। वंस अगेन दिस कंप्रेसिव फोर्स इन द स्प्रिंग वुड बी अ वेरिएबल फोर्स, जितना ज्यादा स्प्रिंग कंप्रेस होती जाएगी, जितना एक्स की वैल्यू बढ़ती जाएगी, कंप्रेसिव फोर्स भी आपको बढ़ाते रहना पड़ेगा। आपको थोड़ा कंप्रेस करना है तो थोड़ा फोर्स लगाना पड़ेगा, ज्यादा कंप्रेस करना है तो ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। द कंप्रेशन वुड बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू फोर्स, और फोर्स वुड बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू कंप्रेशन। अब वंस अगेन जब यह एक्स से कंप्रेस्ड है, फर्दर उसको डीएक्स से कंप्रेस करने के लिए, फर्दर उसको डीएक्स से कंप्रेस करने के लिए वी नीड टू डू सम डिफरेंशियल वर्क। दैट डिफरेंशियल वर्क इन ऑर्डर टू कंप्रेस इट फर्दर बाय डीएक्स लेंथ वुड बी एफ डॉट डीएक्स। भले ही हम कंप्रेस कर रहे हैं मगर फोर्स का मैग्नीट्यूड वही, मॉड ऑफ फोर्स, मॉड ऑफ डीएक्स, एंड ऑब्जर्व द एंगल, पहले भी एंगल जीरो था, अब भी एंगल जीरो है फोर्स वेक्टर और डीएक्स वेक्टर के बीच में। फोर्स का डायरेक्शन यह, डीएक्स का डायरेक्शन भी यह, फोर्स और डीएक्स कोलिनियर, अभी भी एंगल वही जीरो डिग्री ही रहेगा, कॉस जीरो डिग्री ही लिखेंगे, मॉड ऑफ फोर्स इंटू मॉड ऑफ डीएक्स इंटू कॉस ऑफ जीरो डिग्री, मॉड ऑफ फोर्स की जगह के एक्स, मॉड ऑफ डीएक्स की जगह डीएक्स, एंड कॉस ऑफ जीरो डिग्री की जगह प्लस वन। डिफरेंशियल वर्क इज के एक्स डीएक्स, अभी भी यही एक्सप्रेशन रहा। और टोटल वर्क डिटरमाइन करने के लिए, टोटल वर्क इन ऑर्डर टू कंप्रेस इट बाय डीएक्स लेंथ, द टोटल वर्क इन ऑर्डर टू कंप्रेस इट बाय डीएक्स लेंथ वुड बी गिवन लाइक दिस, वर्क डन इज इंटीग्रल ऑफ डीडब्ल्यू और इंटीग्रल ऑफ के एक्स डीएक्स, के कॉमन सॉरी के इंटीग्रल साइन से बाहर आ जाएगा बिकॉज इट्स अ कॉन्स्टेंट, ये इंटीग्रल साइन से बाहर आया, वर्क डन इज के इंटीग्रल ऑफ एक्स डीएक्स। नाउ वंस अगेन वी नीड टू आइडेंटिफाई द लिमिट, जब भी हम इंटीग्रेट करते हैं तो लिमिट्स देख लेते हैं और लिमिट सब्स्टिट्यूट करते हैं। ओरिजिनली जब स्प्रिंग नेचुरल लेंथ पर है तब उसका कंप्रेशन जीरो है, और जब स्प्रिंग को एक्स से कंप्रेस कर दिया तो उसका कंप्रेशन एक्स है, तो इंटीग्रल ऑफ एक्स डीएक्स फ्रॉम जीरो टू एक्स, वही फॉर्मूला, वही इंटीग्रेशन, वही रिजल्ट। आई सिंपली मीन टू से पोटेंशियल एनर्जी नेचुरल लेंथ पर जीरो कही जानी चाहिए, दिस इज अ रेफरेंस, एंड फाइनली आई कंक्लूड दैट स्प्रिंग मे बी एलोंगेटेड बाय एक्स, स्प्रिंग मे बी कंप्रेस्ड बाय एक्स। आप चाहें तो स्प्रिंग को एक्स से एलोंगेट करें, आप चाहें तो स्प्रिंग को एक्स से कंप्रेस करें। द पोटेंशियल एनर्जी स्टोर्ड इन द स्प्रिंग वुड रिमेन हाफ के एक्स स्क्वायर, स्प्रिंग में जो पोटेंशियल एनर्जी स्टोर रहती है वह हाफ के एक्स स्क्वायर ही रहती है। नाउ द नेक्स्ट इज an interesting and an important concept, देखिए हमने न्यूटन्स लॉ में एक बात देख रखी है, पढ़ रखी है, सुन रखी है, अ बॉडी एक्सीलरेट
ड्यू टू एक्सटर्नल फोर्स ओनली. इंटरनल फोर्सेस नेवर एक्सीलरेट द बॉडी. कोई सा भी सिस्टम है, कोई सी भी बॉडी है, तो वो सिर्फ एक्सटर्नल फोर्सेस की वजह से, एक्सटर्नल फोर्सेस के द्वारा ही एक्सीलरेट होती है. कोई सी भी बॉडी इंटरनल फोर्सेस की वजह से एक्सीलरेट नहीं होती. वर्क पावर एनर्जी में हम कहते हैं वर्क कैन बी डन इवन बाय इंटरनल फोर्सेस. जो वर्क डन ऑन सिस्टम है, वर्क डन ऑन सिस्टम डिटरमाइन करने के लिए हम सिर्फ एक्सटर्नल फोर्सेस ही नहीं बल्कि इंटरनल फोर्सेस भी अकाउंट करना पड़ता है. और इंटरनल फोर्सेस के द्वारा भी पॉजिटिव और फाइनाइट वर्क हो सकता है. फॉर एग्जाम्पल, इस बात को समझने के लिए हम फोर्स बिटवीन द चार्जेस, फोर्स बिटवीन द टू अपोजिट चार्जेस, हम उसकी बात कर लेते हैं. जैसे यह एक पॉजिटिव चार्ज Q है और यह एक नेगेटिव चार्ज Q. दिस आर द टू चार्ज पार्टिकल्स, वन हैविंग पॉजिटिव चार्ज, अनदर वन हैविंग नेगेटिव चार्ज. इन दोनों चार्ज पार्टिकल के बीच में कुछ फोर्स होएगा. दैट फोर्स बिटवीन द टू चार्ज पार्टिकल वुड बी डेफिनेटली अट्रैक्टिव एंड वी कॉल इट इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स. द इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बिटवीन द टू चार्ज पार्टिकल इज के इंटू क्यू वन क्यू टू बाय आर स्क्वायर, सम कॉन्स्टेंट इंटू द टू चार्जेस इंटू आर स्क्वायर, एंड इट वुड बी अट्रैक्टिव. इस पार्टिकल पर भी फोर्स इस तरह से लग रहा है, इस पार्टिकल पर भी फोर्स इस तरह से लग रहा है. इफ द टू पार्टिकल्स आर टेकन एज अ सिंगल सिस्टम, इफ वी इमेजिन two particles as a single system, then net external force is zero. कोई external force नहीं लगा, these are equal and opposite. If this is particle A and this is particle B, this force on A due to B and this force on B due to A. Force on A due to B is minus of force on B due to A. If we add the two forces, the net force is zero and there is no net external force acting on it. The system par koi external force nahi lag raha. Up. If they are released from rest, if released from rest, they are released from rest, kya hoga? ये दोनों पार्टिकल एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हुए एक दूसरे के करीब आएंगे, करीब आते हुए दोनों पार्टिकल एक्सीलरेट करेंगे और एक्सीलरेट करते हुए दोनों पार्टिकल अपनी अपनी वेलोसिटी को बढ़ाएंगे. यह प्लस क्यू चार्ज, यह भी कुछ वेलोसिटी से, और यह जो माइनस क्यू चार्ज, यह भी कुछ वेलोसिटी से, दोनों एक दूसरे की तरफ कुछ वेलोसिटी से अप्रोच करने लगेंगे. और जब दोनों एक दूसरे के करीब आएंगे,
दोनों की वेलोसिटी बढ़ रही है, दोनों की काइनेटिक एनर्जी बढ़ती जाएगी। अब जरा सोचिए, काइनेटिक एनर्जी बढ़ रही है, काइनेटिक एनर्जी इज इंक्रीजिंग, इट मींस देयर इज सम वर्क डन ऑन दिस सिस्टम। काइनेटिक एनर्जी इंक्रीजेस, इट इंप्लाई दैट वर्क डन इज फाइनाइट, इन फैक्ट वर्क डन इज चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। जितनी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हो रही है उतना ही वहां पर वर्क डन हो रहा होगा, वर्क एनर्जी थ्योरम से। नाउ हु इज डूइंग दिस वर्क, कौन कर रहा है यह वर्क? हम कहते हैं भले ही सिस्टम पर नेट एक्सटर्नल फोर्स जीरो है, इन दिस केस द इंटरनल फोर्सेस आर डूइंग सम वर्क। इंटरनल फोर्सेस की वजह से यह बॉडी डिस्प्लेस हो रही है और इंटरनल फोर्सेस के डिस्प्लेसमेंट की वजह से वहां पर वर्क हो रहा है। हम कहते हैं दिस पार्टिकल गॉट डिस्प्लेस्ड फ्रॉम हियर टू हियर, यह पार्टिकल इस तरह से यहां डिस्प्लेस हुआ है, यह पार्टिकल यहां से यहां डिस्प्लेस हुआ है। फोर्स ऑन दिस पार्टिकल ए इज कोलिनियर विथ डिस्प्लेसमेंट ऑफ पार्टिकल ए। पार्टिकल ए पर जो फोर्स लग रहा है और पार्टिकल ए का जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है वो कोलिनियर है। मीन्स दिस फोर्स ए बी इज डूइंग सम फाइनाइट पॉजिटिव वर्क ओवर पार्टिकल ए। इसी तरह से पार्टिकल बी पर जो फोर्स लग रहा है और पार्टिकल बी का जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, द फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट आर कोलिनियर। वंस अगेन देयर इज सम फाइनाइट पॉजिटिव वर्क डन बाय दिस इंटरनल फोर्स ऑन पार्टिकल बी। पार्टिकल ए पर भी फाइनाइट पॉजिटिव वर्क हो रहा है, पार्टिकल बी पर भी कुछ फाइनाइट पॉजिटिव वर्क हो रहा है, एंड दिस फाइनाइट पॉजिटिव वर्क इज बीइंग डन बाय इंटरनल फोर्सेस। द नेट वर्क वुड बी द सम ऑफ द टू, और वहां पर वॉट एवर इज वर्क इज बीइंग डन बाय इंटरनल फोर्सेस दैट अपीयर्स एज द चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। हम कहते हैं वर्क इज डन बाय इंटरनल फोर्सेस एज वेल, वी नीड टू अकाउंट फॉर द वर्क डन बाय इंटरनल फोर्सेस एज वेल। इंटरनल फोर्सेस मे डू फाइनाइट वर्क, we need to account for it along with external forces। हमें work determine करते समय, work का analysis करते समय केवल एक्सटर्नल फोर्सेस ही नहीं इंटरनल फोर्सेस को भी अकाउंट करना पड़ता है, क्योंकि इंटरनल फोर्सेस की वजह से भी फाइनाइट वर्क होता है। नाउ दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग कंसेप्ट, क्योंकि इसके पहले जब हम न्यूटन्स लॉ पढ़ते थे तो न्यूटन्स लॉ में हम कभी भी इंटरनल फोर्सेस को अकाउंट नहीं करते थे। हम कहते थे कि कोई सी भी बॉडी इंटरनल फोर्सेस की वजह से एक्सीलरेट नहीं होती है। बॉडी यदि एक्सीलरेट होती है तो सिर्फ एक्सटर्नल फोर्सेस की वजह से। तो हम जो भी फ्री बॉडी डायग्राम लेते थे उसमें सिर्फ एक्सटर्नल फोर्सेस के बारे में ही सोचते थे। और इधर हम एक डिफरेंस देख रहे हैं कि जब हम वर्क पावर एनर्जी पढ़ेंगे
और जब हम सिस्टम पर वर्क डिटरमाइन करने की कोशिश करेंगे तो वर्क डिटरमाइन करने के लिए हमें एक्सटर्नल फोर्सेस ही नहीं बल्कि इंटरनल फोर्सेस पर भी ध्यान देना होगा, क्योंकि इंटरनल फोर्सेस के द्वारा भी पॉजिटिव वर्क हो सकता है एज इन दिस केस। नाउ this is a cliff at a height h and we have got a particle at height h and this particle is projected with some velocity v and this particle goes into such parabolic path and ultimately it falls at this point. Now, if some ask what is work done by the gravitational force during this phenomena, during this process, work done by gravity. Ab dekhiye. Throughout the motion, throughout the trajectory, अलग अलग समय पर all those situation अलग अलग रही है, इस जगह पर gravitational force की जो direction है वहां fix रहा है मगर displacement हमेशा change होता रहा। इस तरह से mg का direction बिल्कुल fix रहा है और वहां पर डिस्प्लेसमेंट उसका डायरेक्शन चेंज होता रहा। बट वी यूज टू से इन ऑर्डर टू कैलकुलेट वर्क डन बाय ग्रेविटी it's independent of the path adopted by the system or path adopted by the particle. Particle ne exactly kya path liya hai isse hame koi matlab hi nahi. We used to say the displacement vector it simply depends on initial and final location. हम इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट तक एक एरो बना दें, दिस वुड बी कॉल्ड डिस्प्लेसमेंट। थ्रू आउट द मोशन फोर्स हैड रिमेन्ड कॉन्स्टेंट, इट्स मैग्नीट्यूड हैड रिमेन्ड कॉन्स्टेंट, इट्स डायरेक्शन हैड रिमेन्ड कॉन्स्टेंट। फोर्स इज constant during motion both in magnitude as well as direction. ऐसी कंडीशन में वर्क कैन बी डायरेक्टली डिटरमाइंड बाय दिस एक्सप्रेशन एफ डॉट एस। इट कैन बी डिटरमाइंड बाय दिस एक्सप्रेशन मॉड एस कॉस थीटा। अब हम कहते हैं मॉड एफ तो हम जानते हैं एम जी वर्टिकल डाउनवर्ड डायरेक्शन, यह एमजी है, किसी भी समय पर एमजी वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में। डिस्प्लेसमेंट वेक्टर के लिए ऐसा आई टोल्ड यू
आपको अलग अलग पॉइंट पर डिस्प्लेसमेंट देखने की कोई आवश्यकता नहीं है, आप तो सीधा इनिशियल पोजीशन से फाइनल पोजीशन की तरफ एरो बना दीजिए, दिस वुड बी द डायरेक्शन ऑफ डिस्प्लेसमेंट वेक्टर एंड दिस इज एंगल बिटवीन डिस्प्लेसमेंट वेक्टर एंड फोर्स. एंड नाउ ऑब्जर्व दैट दिस इज मॉड एस, दिस लेंथ ऑफ एरो इज मॉड एस. इनिशियल से फाइनल पोजीशन तक यह मॉड एस कहलाता है. एंड ऑब्जर्व दैट मॉड एस कॉस थीटा इज हाइट एच. मॉड एस कॉस थीटा इज हाइट एच. एंड वी यूज टू से मैग्नीट्यूड ऑफ forces mg and s cos theta is h, work done is simply mgh. हमें जब gravitational force के द्वारा work निकालना है तो हम सिर्फ gravitational force का direction और उस direction के along particle का initial से final displacement. mg का vertical direction है और इस वर्टिकल डायरेक्शन से वर्टिकल डायरेक्शन में पार्टिकल का इनिशियल और फाइनल डिस्प्लेसमेंट हम सिर्फ यह चीज देख लेते हैं. एंड वी यूज टू से दिस इज द वर्क डन बाय ग्रेविटी.